अगर सुगंद का सही तरीके से उपयोग किया जाए तो वह आपका मस्तिश्क बदलता है, सोच बदलता है और आपका भविशे भी बदलता है। आपके विचारों की शम्ता पर असर डालता है, आपकी भावनाओं को बदलता है। अगर आपके डिप्रेशन हैं, बिमारियां हैं, उन्हें दूर करता है। विध्यार्तियों और अविवहितों को लाल चंदन का उपयोग करना चाहिए। कारियस्थल या पूजास्थल पर चंदन या गूगल की सुगंध का उपयोग करना चाहिए, इससे शान्ती और प्रगती होती है। अच्छी नींद के लिए नाभी पर चंदन या गुलाब की सुगंध लगाएं। मांसिक तनाओ और अच्छी सेहत पाने के लिए बेडरूम में और नहाने के बक्त गुलाब, रात की रानी और मोगरे की सुगंध का उपयोग करें। रात को सोने से पहले आप कपूर जला कर सोएं, तो आपके लिए लाबकारी होगा। रात में सोने से पहले पीतल के बर्दन में घी से भीगा हुआ कपूर जला दें। इससे आपको घहरी नींद आएगी और तनाव से मुक्ती मिलेगी। नाभी पर चंदन और मोगरे का इत्र लगाने से क्रोध जैसी समस्या भी दूर हो जाती है। कपूर जलाने से देव दोश और पित्र दोश का शमन होता है। हर रोज सुभे और शाम को घर में संद्या वंदन के समय कपूर जरूर जलाना चाहिए, इसके अलावा आप गुड़ और घी के मिश्रन को कंडे पर चक्क्यर जलाएं, इससे देव और पित्र दोश दूर हो जाते हैं अश्ट गंध की सुगन बहुत ही मनभावनी होती है, इसका इस्तिमाल घर में जरूर करना चाहिए, इससे चमतकारी रूप से मानसिक शान्ती मिलती है, घर का वास्तु दोश दूर होता है और ग्रहों का दुश प्रभाव भी खत्म हो जाता है वास्तु दोश को दूर करने के लिए कपूर का बहुत महत है, यदि आपके घर की सीडियां, टॉयलेट या फिल दौार किसी गलत दिशा में निर्मित हो गए हैं, तो सभी जगह पर एके कपूर की बट्टी रगती, यह कपूर वहाँ पर चमतकारी रूप से वास्तु ना करा रखा है, तो आप घर में साफ सफाई रखते हुए, पीपल के पत्ते से साथ दिन तक घर में गोमूत्र के छीटे मारें, और उसके बाद शुद गूगल की धूप जला दें। के रूप में प्रियोग किया जाता है, बलकि इसके तेल को खुलाब, चमेली या तुलसा में मिलाकर उप्योग करने से काम इच्छा भी प्रबल होती है, हमेशा इन सुगंध का इस्तिमाल करते हुए यह साफदानिया रखें कि यह हमेशा प्राकर्तिक और फूलों की सुग के ही हूँ, ताकि मन पर कोई भी दूश प्रभाव ना पड़े, सुगंध जितनी हलकी होगी उसका प्रभाव उतना ही ज्यादा होगा, रासाइनिक तरीके से बनाई गई खुश्वू आपकी सेहत और घर के वातावरण को उल्टा ही नुकसान पहुचा सकती है, अगर शरी जिसे लाइक और शेयर करना ना भूए, नवश्कार।